टिप 1। पाइपलाइन टैंक बेस के हॉरिजॉन्टल में ही होनी चाहिए। हमें अगर पाइप में पानी के प्रेशर को बढ़ाना है तो पहले हमें ये देखना होगा कि कहीं एयर लॉक यानी हवा का जमाव तो नहीं हो रहा है। टैंक से निकलने वाली पाइप की दिशा टैंक के बेस के हॉरिजॉन्टल या नीचे की ओर होनी चाहिए। अगर पाइपलाइन जरा सी भी ऊपर की ओर होगी तो पाइप में एयर लॉक बन जाएगा, जिससे वाटर डिस्चार्ज कम होगा। क्योंकि हवा हल्की होने के कारण पाइप में ऊपर की तरफ जाती है। पाइप अगर नीचे की ओर होगी तो एयर लॉक नहीं बनेगा। लॉस तो है तो गारंटी है।